إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد وإذا مرضت فهو يشفين قابل احترام حاضرين جمعة سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم پر ہمہ قسم کی نعمتیں رحمتیں فضل و کرم نازل فرمائے بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مغفرتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلوات ربی وسلامہ علیہ معزز حاضرین خطبہ حاجت کے بعد میں نے سورہ شعراء کی ایک آیت کی تلاوت کی جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ کہ جب میں بیمار پڑ جاؤں تو وہی اکیلی ذات ہے وہی اکیلا اللہ ہے جو مجھے شفا دیتا ہے صحت دیتا ہے معزز حاضرین انسان کی بیماری دو قسم کی ہوتی ہے ایک اس کے بدن کی بیماری اور دوسرا اس کے دل کی بیماری دل کی بیماری سے مراد گناہ نافرمانیاں اللہ سے دوری اللہ سے دل کا نہ لگنا عبادتوں میں دل کا نہ لگنا گناہوں کی فکریں دل میں جمع ہو جائیں دنیا کی محبت دل میں جمع ہو جائے یہ بھی ایک قسم کی بیماری ہے یہ بھی ایک قسم کا مرض ہے اور ان دونوں قسم کے مرض کا قرآن مجید میں تذکرہ ہے بدن کی بیماری کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَإِن كُنْتُم مَرْضَىٰ أَوْ عَلَىٰ سَفَرٍ کہ جب تم مریض رہو یا تم کسی سفر پہ رہو تو اس کے احکامات اللہ نے کچھ اور بیان کیے فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا اَوْ عَلَىٰ سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِّنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ کہ تم میں کوئی بیمار ہو تم میں کوئی بیمار ہو یا تم میں کوئی سفر پر ہو تو روزے چھوڑ کر کے بعد میں روزے رکھ لو تو اس بیماری کا بھی تذکرہ اللہ نے قرآن مجید میں کیا اور وہیں پر قرآن مجید میں اللہ نے دلوں کی بیماری کا بھی تذکرہ کیا کہا فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا ان منافقوں سے متعلق کافروں سے متعلق اللہ نے کہا کہ ان کے دلوں میں پہلے ہی سے بیماری موجود ہے اللہ نے ان کی بیماری کو اور بڑھا دیا
एक और जगह अल्लाह ताला ने फरमाया फयत्मअ अल्लज़ी फी क़ल्बिही मरज़। आपने उम्महातुल मोमिनीन को, हमारी अपनी माओं को, अल्लाह के नबी की बीवियों को नर्म बात करने से, नर्म लहजे से मना करते हुए कहा कि कहीं कोई वो शख्स जिसके दिल में बीमारी हो, जिसके दिल में शहवत छुपी हो, वो कहीं तमन्नाएं अपने दिल में पालने ना लगे। तो मज़ा हाजरीन, आम तौर पर एक मुसलमान या एक इंसान अपनी बदन की बीमारियों की तरफ खसूसी तवज्जो देता है, उसके इलाज का पूरा जतन करता है, अपने आप को उस बीमारी से बचाने के पूरे एहतियाती इकदाम वो लेता है, लेकिन वहीं पर उसकी दिल की बीमारी, उसकी रूहानी बीमारी, उसके दीन की कमजोरी, ये वो बीमारियां हैं कि जिसकी तरफ तवज्जो बड़ी कम जाती है, बहुत कम उसकी तरफ वो तवज्जो करता है। तो मज़ा हाज़िरीन, वइज़ा मरिज़्तु फ़हुवा यशफ़ीन, अगरचे के आयत का जाहिरी माना यही है कि जब मैं बदनी तौर पर बीमार हो जाता हूं तो अल्लाह ताला मुझे शफा देते हैं, और इसमें यह आम माना भी दाखिल हो सकता है कि अगर मैं किसी गुनाह में, किसी नाफरमानी में, किसी अल्लाह से दूरी का शिकार होता हूं तो अल्लाह ताला ही है जो मुझे उस बीमारी से नजात दिलाकर अपने से करीब कर सकता है। मौसासादरीन, आज मैं बदनी बीमारियों से मुतालिक आपके सामने कुछ बात रखूंगा, रूहानी बीमारियों का किसी और मौके पर तज़किरा हो तो हो। याद रखें, सबसे पहली चीज, बीमारी के ताल्लुक से एक मुसलमान का यकीदा होना चाहिए कि अल्लाह ताला की चाहत, अल्लाह ताला के इरादे, अल्लाह ताला की इजाजत से किसी बंदे को बीमारी पहुंचती है, बीमार वो बंदा होता है। अल्लाह की इजाजत के बगैर, अल्लाह के इरादे के बगैर कोई बीमार नहीं हो सकता। और ये बीमारी जब आती है तो इसके मुख्तलिफ मकासिद हैं, मुख्तलिफ फवायद हैं। बीमारी शर नहीं है, बीमारी शर कामिल नहीं है, बीमारी मुकम्मल बुराई नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला ने बीमारी में भी बहुत से फायदे रखे हैं। जबकि अल्लाह ताला किसी बंदे के साथ बीमारी का इरादा कर ले तो उसके जो मुख्तलिफ मकासिद होते हैं उसमें से एक मकसद यह होता है कि लियुकफ्फिर अन्हुम ज़ुनूबहुम, ताकि बंदे के गुनाहों की अल्लाह ताला मगफिरत कर दे, उनके गुनाहों को मुआफ करे, और यह भी कि वो सेहतमंदी की नेमत को जान सके कि अल्लाह ने कितनी बड़ी नेमत उनको अता की है, और अल्लाह ताला की इस नेमत की सही मानों में कदरदानी वो कर सकें, और अल्लाह की कुव्वत और इरादे के सामने अपनी कमजोरी को महसूस कर सकें। ये मुख्तलिफ हिकमतें अल्लाह ने उसमें रखी हैं कि जिसकी खातिर बंदा बीमार पड़ता है। मज़ा हाजरीन, इमाम हसन बसरी कहा करते थे इस तवन्ना सुफिल आफिया फ़ाइदा नज़ल अल्बला उतबायनू, आफियत में, तंदुरुस्ती में सब एक सा होते हैं, लेकिन जब बीमारी आती है, मुसीबत आती है, किसी बीमारी का बंदा शिकार होता है, तब लोगों के दरमियान फर्क पता चलता है कि कौन कितने ईमान का है, कौन कितने यकीन का है। मौसा सादरीन, मैं आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला से एक रिवायत है जिसको कि इब्ने हिब्बान वगैरह ने जिक्र किया कि एक आदमी ने इस आयत की तिलावत की कि मन यअमल सुअन युज़ बिह, कि जो कोई बुरा करेगा उसका बदला उसे दे दिया जाएगा। इस आयत को पढ़ के उस आदमी ने कहा इन्ना लनुज़ बिकुल्ली मा अमिलना, कि जो भी हम करेंगे उसका बदला यही मिलता जाएगा हमें। हलकना इज़न, कहने लगा तब तो हम बर्बाद हो गए, हम हलाक हो गए, हम बच नहीं पाएंगे। फबलग़ ज़ालिका नबी, तो ये बात उस आदमी की तरफ से एक हल्का सा इनकार या एतराज अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पहुंचा तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा कि नाम युज़ा बिही फिद दुनिया मिन मुसीबत इन फी जसदिही मिम्मा युज़ी, हां उसके बुराइयों का बदला दुनिया में उसे मिलता जरूर है। वो ऐसे कि बदन को कोई तकलीफ हो जाती है, कोई बीमारी लग जाती है, कोई मुसीबत आ जाती है, कोई दर्द का शिकार हो जाता है, तो ये उस आयत के माने में है कि मन यअमल सुअन युज़ा बिह, कि जो बुरा करेगा, जो बुरा करेगा उसका बदला इसी दुनिया में हल्का सा उसे कुछ दे दिया भी जाता है। और मौज़ूद हाज़िरीन, ये बदला दिया जाना उसके हक में कोई बुरा नहीं है,
بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث کو آپ دیکھیں کہ جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ما من مصیبت تصیب المسلم، کہ کسی بھی مسلمان کو کوئی بھی تکلیف اگر پہنچتی ہے، شرح میں کہتے ہیں کہ من ہم ولا غم ولا حزن، کہ اگر اسے کوئی فکر لائق ہو جائے، کوئی غم لائق ہو جائے، کسی سوچ کا وہ شکار ہو جائے، حتی الشوکہ التی یشاکہا، یہاں تک کہ راہ چلتے کوئی کانٹا بھی اگر چبھ جائے، کوئی کانٹا بھی اگر چبھ جائے، ٹھوکر بھی اسے لگ جائے، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ حتی الشوکہ یشاکہا الا کفر اللہ بها خطیہ، اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اگر اسے ایک کانٹا بھی چبھ جائے تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے اس کے گناہوں کی مغفرت کرتے ہیں۔ معزز حاضرین، اس حدیث سے علماء کرام نے استدلال کیا ہے کہ اگر کسی مسلمان کو کوئی بھی تکلیف پہنچے، کوئی بھی مصیبت پہنچے، کوئی بھی بیماری پہنچے، اگرچہ کہ وہ صبر کا مظاہرہ نہ بھی کرے، یہ اس کے گناہوں کا کفارہ بنتا ہے۔ علامہ ابن حجر رحمہ اللہ کہتے ہیں والتحقیق ان المصیبت کفارت ذنب یصیبها وبالرضا یؤجر علی ذلك، کہتے ہیں کہ تحقیقی مسئلہ یہ ہے، علماء کی تحقیق اس بات پر ہے کہ اگر کوئی مصیبت کسی انسان کو پہنچتی ہے تو وہ اس کے گناہوں کا کفارہ بن جاتی ہے، اس کے گناہوں کے دھلنے کا ذریعہ بن جاتی ہے، اور اگر وہ اس پر رضامندی کا اظہار کرے، اس پر رضامندی کا اظہار کرے، شکوے شکایتیں نہ کرے، تو اس پر اسے اجر بھی دیا جاتا ہے۔ ایک تو اس کے گناہوں کا کفارہ بنے گی، مزید اگر وہ صبر کا مظاہرہ کرے، رضامندی کا مظاہرہ کرے، تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے اجر و ثواب کا بھی اس کو باعث بناتے ہیں، اور مزید کہتے ہیں فَإِن لَمْ يَكُن لِلْمُصَابِ ذَنْبٌ عُوِّضَ عَنْ ذَلِكَ مِنَ الثَّوَابِ مَا يُوَازِيهِ، کہتے ہیں کہ اگر کسی نیک انسان کو کوئی تکلیف مصیبت بیماری پہنچ جائے، اس کا کوئی گناہ نہ ہو، اس کے ہاں کوئی غلطی نہ ہو، تو جتنی تکلیف پہنچی اتنا ثواب اس کے حق میں لکھ دیا جاتا ہے، جتنی تکلیف پہنچے اتنا ثواب اس کے حق میں لکھ دیا جاتا ہے۔ تو اس بات میں ان لوگوں پر رد ہے جو یہ کہتے ہیں کہ اگر کسی انسان کو، کسی مسلمان کو کوئی مصیبت تکلیف بیماری پہنچے، بیماری کا وہ شکار ہو جائے، اگر صبر کرے گا تبھی کفارہ بنے گا، صبر نہ کرے تو کفارہ نہیں ہے، ایسی بات نہیں ہے۔ تحقیقی مسئلہ یہ ہے، ابن حجر رحمہ اللہ کہتے ہیں اگر صبر نہ بھی کرے تو ایسی صورت میں وہ تکلیف اس کے گناہوں کا کفارہ بنتی ہے، صبر و رضا سے کام لے، شکایتیں نہ کرے، تو مزید اس پر اجر و ثواب بھی اس کے حق میں لکھ دیا جاتا ہے۔ یہی بات امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی حدیث میں ذکر کرتے ہوئے کہا کہ من یرید اللہ بہ خیرا یصب منہ، کہ جب اللہ تعالیٰ اپنی کسی بندے کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے تو اس کو آزما لیتا ہے، اگر خیر کا ارادہ کرتا ہے تو اس کو کسی مصیبت میں ڈال دیتا ہے، بیماری میں ڈال دیتا ہے، آزمائش میں ڈال دیتا ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ بیماریاں، یہ تکلیفیں، یہ مصیبتیں، یاد رکھے اللہ تعالیٰ کی حکمت، اللہ تعالیٰ کی حکمت اور اللہ کی اجازت سے کسی کو پہنچتی ہیں، بلکہ یہ بیماریاں ان لوگوں کے حق میں جو خیر کے عادی ہیں، بھلائی کے عادی ہیں، صدقہ و خیرات کے عادی ہیں، نماز و عبادتوں کے عادی ہیں، ان کے حق میں مزید اجر و ثواب کا باعث بنتی ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث میں آتا ہے اذا مرض العبد او سافر، اذا مرض العبد او سافر كتب له مثل ما كان يعمل صحيحا مقيما، صحیح بخاری کی روایت ہے کہ اگر کوئی بندہ بیمار ہو جائے یا سفر پہ چلا جائے، اور اس کی عادت تھی کہ بیماری سے پہلے یا سفر سے پہلے کوئی نیکی وہ عام طور پہ کیا کرتا تھا، کوئی عبادت وہ عام طور پہ کیا کرتا تھا، سفر کی وجہ سے وہ نیکی نہ کر سکا، بیماری کی وجہ سے وہ عبادت نہ کر سکا، وہ نیکی نہ کر سکا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کتب لہ مثل ما کان یعمل مقیما صحیحا، کہ سفر چھوڑ کر کے گھر پہ رہتے ہوئے تندرستی کی حالت میں جو اس کے اعمال تھے، جو اس کی نیکیاں تھیں، جو سفر اور بیماری کی وجہ سے وہ نہیں کر پا رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس کا پورا پورا اجر و ثواب اس کے حق میں مسلسل لکھتے جاتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، ان بیماریوں کو کوئی بندہ منحوس نہ سمجھے، اسی وجہ سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بیماریوں کو برا بھلا کہنے سے منع کیا
कि बीमारियों को गाली नहीं देनी चाहिए, बीमारियों को बुला भला नहीं कहना चाहिए, बीमारियों को मनहूस नहीं समझना चाहिए, क्योंकि वो अल्लाह के हुक्म से आती हैं, अल्लाह की इजाजत से आती हैं, और अल्लाह ने कोई ना कोई हिकमत जरूर उसमें रखी होती है। और जब जितनी तकलीफ ज्यादा होगी अज्र उतना ज्यादा होगा, जितनी तकलीफ बढ़ेगी सवाब उतना बढ़ेगा, सब्र जितना बढ़ेगा सवाब अल्लाह तआला उतना बड़ा करके दिया करते हैं। और मौसिस हाजरीन, बल्कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यहां तक फरमाया कि ला यज़ारुल बलाउ बिल मुमिन फी अहलिही व मालिही व वलदिही, कि किसी मोमिन की जिंदगी में उसकी अपनी जान का मसला हो, उसकी अपनी सेहत का मसला हो, उसके अपने घर का मसला हो, उसकी अपनी औलाद का मसला हो, उसके अपने मालो मता तिजारतों का मसला हो, अगर वो आजमाइशों पर आजमाइशों का शिकार होता जा रहा है, तो नबी करीम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि मोमिनों के हक में अगर ये आजमाइशें उसके घर बार में, तिजारतों में, उसकी अपनी जान और जिंदगी में, उसकी अपनी सेहत और तंदुरुस्ती में मुसलसल चल रही होती हैं, तो कहते हैं कि ये बीमारियां उसको इस हद तक पहुंचा देती हैं कि हत्ता यल्कल्लाह वमा अलैही खतीआ, कि कयामत के दिन जब अल्लाह के पास पहुंचेगा तो इस हालत में पहुंचेगा कि उसका एक भी गुनाह नहीं होगा, उसका एक भी गुनाह नहीं होगा। इन बीमारियों ने, मुसीबतों ने तमाम गुनाहों का कफारा बनना है, गुनाहों की मगफिरत होनी है। अल्लाह ने इन आजमाइशों के जरिए उसके पूरे गुनाहों को माफ कर दिया, यहां तक कि जब अल्लाह के पास पहुंचा तो उसका न कोई गुनाह है न कोई गलती है, पाक और साफ होकर के अल्लाह ताला के पास पहुंचता है। इसीलिए सलफ सालेहीन कहा करते थे लौला मसाइबुद दुनिया, लौला मसाइबुद दुनिया लवरदनल कियामत मफालीस, कि अगर ये दुनिया की मुसीबतें ना होती, ये बीमारियां ना होती, ये आजमाइशें ना होती, तो कयामत के दिन हम बिल्कुल खाली हाथ अल्लाह के पास पहुंचते, खाली हाथ मुफलिस फकीर बनकर के अल्लाह ताला के पास हम पहुंचते। बल्कि इस हदीस पर भी नजर डालें जिसको इमाम बुखारी ने अपनी किताब अल अदबुल मुफरद में जिक्र किया है कि एक बद्दू नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास पहुंचा। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, उसे सवाल किया कि उम्मे मिल्दम कभी इसका तुम शिकार हुए हो? उसने कहा कि उम्मे मिल्दम क्या चीज है? तो अल्लाह के नबी ने कहा कि बुखार है, सुखना है, गर्मी है। उसने कहा गर्मी क्या होती है? तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा कि एक किस्म की गर्मी है जो इंसान की हड्डियों में, इंसान के अपने चमड़े में, इंसान के अपने गोश्त में महसूस होती है, बुखार है। तो उसने कहा कि इसका मुझसे कोई ताल्लुक नहीं, जिंदगी में कभी मैंने बुखार महसूस नहीं की। फिर अल्लाह के नबी ने पूछा कि क्या कभी तुम्हें सर का दर्द महसूस हुआ है, सुदा महसूस हुआ है? उसने कहा कि सुदा क्या होता है, ये सुदा क्या चीज है, सर का दर्द क्या चीज है? तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि एक किस्म की हवा है जो सर में भर जाती है, रगों को फड़क आती है, जिससे दर्द महसूस होता है। तो नबी करीम अलैहिस्सलाम से उसने कहा कि इसका भी मुझसे कोई ताल्लुक नहीं है। फिर वो बंदा वहां से चल दिया। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने उसके बाद कहा मन सर्रहु अन यंदुर इला अहलिन नार फलयंदुर इला हाजा, कि अगर तुम में से कोई किसी जहन्नमी को देखना चाहता है तो इसको देख ले, अगर तुम में से कोई किसी जहन्नमी को देखना चाहता है इसको देख ले। उलमा लिखते हैं कि एक मुसलमान इस दुनिया में दिल का बड़ा तंदुरुस्त होता है, बदन में बीमारियां उसे होती है, जबकि काफिर दिल का बीमार होता है, सेहत का बड़ा तंदुरुस्त हो सकता है। तो मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, इन बीमारियों के ताल्लुक से एक मुसलमान को मुस्बत सोच रखनी चाहिए, हमेशा पॉजिटिव सोच रखनी चाहिए। ये उसके खैर के लिए आती हैं, उसके भलाई के लिए आती हैं, क्योंकि उसके अल्लाह के हुक्म से और उसकी हिकमतों से भरी हैं। और मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, अगर किसी मुसलमान को कोई बीमारी हो जाए तो कभी वो मायूसी का शिकार ना हो, अपने आप को कभी मायूस न करे, बल्कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इस हदीस पर यकीन रखे कि मा अंज़लल्लाहु मिन दाइन इल्ला अंज़ललहु दवा, कि अल्लाह ने जो बीमारी उतारी है उसका इलाज अल्लाह ने जरूर रखा है, इलाज मौजूद है। अलिमहु मन अलिमह जहिलहु मन जहिला, जानने वाले जानते, नहीं जानने वाले नहीं जानते। एक मुसलमान को यकीन है कि इस बीमारी का इलाज जरूर है, सिवाय मौत के मौत का कोई इलाज नहीं है, मौत का कोई इलाज नहीं है, बाकी हर बीमारी का इलाज अल्लाह ने रखा है। और मौसा हाजरीन, एक मुसलमान को यकीन होता है कि ये बीमारियां अल्लाह ताला की तरफ से मुकद्दर हैं,
और इलाज भी अल्लाह ने मुकद्दर किया है। और जब बंदा बीमार हो जाए तो अल्लाह ताला पर भरोसा करते हुए इलाज जो कि बीमारी से नजात का एक सबब है उसको अपनाता है, लेकिन भरोसा उसको सिर्फ अल्लाह ताला की जात पर, अल्लाह ताला पर हुआ करता है। मौजूदा हाजरीन, डॉक्टर से कहते हैं, मुहक्किकीन ने कहा है कि हर इंसान के अंदर शिफा हासिल करने का एक इरादा, एक कुव्वत हर इंसान के अंदर अल्लाह ने रखी है। और सबसे पहली चीज किसी बीमार को तंदुरुस्ती की तरफ ले जाने वाली, उसका अपना नफ्स, उसका अपना विल पावर, उसका अपना इरादा और उसकी अपनी मजबूती, यही चीज होती है जो उसको बीमारी से निकाल करके सेहतमंदी की तरफ ले जाती है। मौजूदा साथियों, इसीलिए कहा जाता है कि बीमारी का परसेंटेज बहुत कम होता है, साइकोलॉजी का असर ज्यादा होता है, इंसान साइकोलॉजिकल ज्यादा मरीज होता है। बदनी तौर पर कमजोरी उसकी होती जरूर है लेकिन उसके मुकाबले बड़ी कम है। अल्लाह ने हर इंसान के अंदर यह ताकत रखी है कि वो अपने आप के अंदर महसूस करे कि मुझे इस बीमारी से निकलकर सेहतमंदी को पाना है। यही वजह है कि एक ही बीमारी, एक ही तकलीफ किसी के मौत का सबब बनती है तो कोई दूसरा बड़ी आसानी से उससे नजात पा लेता है, बड़ी आसानी से सेहत पा लेता है। इसमें अल्लाह ताला की तकदीर के बाद, अल्लाह के फैसले के बाद, असबाब के अपनाने के बाद सबसे अहम चीज जो होती है वो उसका अपना विल पावर, उसका अपना ईमान, उसका अपना यकीन, ये चीज है जो उसको बड़ा मुफीद, बड़ी मुफीद साबित होती है। और मौसा साजरीन, जो तहकीकत की गई हैं उसमें यह बात भी जिक्र की गई कि आम तौर पर बीमार दो किस्म के होते हैं, एक वो बीमार जो अपनी बीमारी या आम हालात में हमेशा खारिजी चीजों को, अपने से बाहर चीजों को सबब मानते हैं, अपने आप को अपने दाखिली चीजों को सबब नहीं मानते, जब भी बीमार हो जाए तो दूसरों को सबब मानते हैं, हमेशा दूसरों को बुरा भला कहते हैं कि फुला की वजह से बीमारी लगी, फुला की वजह से बीमार हुआ, फुला चीज के खाने से मसला हुआ, फुला चीज के पीने से मसला हुआ। और उन लोगों का आम तौर पर एतमाद डॉक्टरों पर, उनकी दवाइयों पर होता है। इस किस्म की तबीयत के जो लोग होते हैं उन लोगों का एतमाद आमतौर पर डॉक्टरों पर और दवाओं पर हुआ करता है। और ऐसे लोगों के पास गम, डिप्रेशन, परेशानी, तबीयत में उचाटपन, तबीयत में एक किस्म की सरकशी आमतौर पर इस किस्म के मरीजों में ज्यादा पाई जाती है। दूसरे वो किस्म के मरीज हैं जो दाखिली तौर पर अपने आप को सबब मानते हैं कि बीमारी मेरे ही अंदर से आई है, अल्लाह के हुक्म से जरूर है, अगरचे कि इसका सबब जाहरी तौर पर मुझे दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन उनके इरादे मजबूत होते हैं, उनके पास ऐसी सलाहियत होती है, ऐसी ताकत होती है कि बड़ी से बड़ी बीमारी का वो बड़ी आसानी के साथ मुकाबला कर लेते हैं, बड़ी से बड़ी बीमारी का वो बड़ी आसानी से मुकाबला कर लेते हैं। और इन लोगों के पास हिम्मतें ऐसी होती हैं कि कभी हिम्मत नहीं हारते, गिरेंगे तो फिर उठते हैं, गिरेंगे तो फिर उठते हैं, अगर नाकाम हो जाए तो दोबारा कोशिश करते हैं, नाकाम हो जाए तो दोबारा मेहनत करते हैं, ये इस किस्म की तबीयतें रखते हैं। इनको अल्लाह पर यकीन होता है कि शिफा अल्लाह की तरफ से आएगी, शिफा अल्लाह ताला देगा, इस मुसीबत से, बीमारी से इलाज अल्लाह ताला की तरफ से होगा, अल्लाह ताला इससे मुझे नजात दिलाएगा, पूरा अल्लाह ताला पर उनका भरोसा होता है। हाँ, वो दवाएं जरूर लेते हैं, डॉक्टर्स की बात जरूर मानते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन भरोसा उनको अल्लाह ताला की जात पर होता है। तो ऐसी हालत में ऐसे लोग बहुत जल्दी अपनी बीमारी से नजात पाते हैं। और एक मुसलमान की यही मिसाल है, एक मोमिन की यही मिसाल होना चाहिए कि वो परेशान ना हो, सब्र से काम ले, हिम्मत रखे, अल्लाह पर भरोसा रखे, असबाब अपनाए और अल्लाह की जात पर भरोसा करके आगे बढ़े, कभी मायूसी का शिकार ना हो, कभी मायूसी का शिकार ना हो, मायूसी उसे हलाक को बर्बाद करके रख देती है। मौजूद हाजरीन, जैसा कि मैंने अभी कहा कि हर बीमारी का इलाज मौजूद है, एक मुसलमान को यकीन होता है कि हर बीमारी का इलाज है, बस वो इलाज की तलाश में है कि इलाज मिल जाए तो अल्लाह ताला उसे इस बीमारी से नजात देता है। और यहां पर इस बात की तरफ भी तंबीह मैं कर दूं कि कुछ कंट्रीज में या कुछ मुल्कों में या कुछ डॉक्टर्स और हॉस्पिटल्स में
जब कोई बीमार अपने पास लाइलाज हो जाए तो उसे इंजेक्शन दे करके मर्सी किलिंग के नाम पे मार दिया जाता है। यह इस्लाम में बिल्कुल नाजायज अमल है। किसी को इंजेक्शन दे करके मार देना यह इस्लाम में बिल्कुल हराम है। यह मायूसी की एक शक्ल है, मायूसी कुफ्र है। और कोई मुसलमान काफिर नहीं हो सकता, कोई मुसलमान काफिर नहीं हो सकता। वो हर हाल में अल्लाह पर भरोसा रखता है, हर हाल में अल्लाह पर भरोसा रखता है। इससे बड़ा जुर्म यह है, इससे बड़ी कबाहत इसमें है क्योंकि कोई बंदा बीमारी से परेशान होकर खुदकुशी कर ले, कोई बीमारी से परेशान होकर बंदा खुदकुशी कर ले, यह सबसे बड़ी बदनसीबी है। यह अपने आप को जहन्नम में ढकेलने के बराबर है, यह कुफ्र करने के बराबर है। क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया कि काफिर लोग ही अल्लाह की रहमतों से मायूस हुआ करते हैं। तो मुअज़्ज़ज़ हाज़िरीन, याद रखें, ये बीमारियां अल्लाह ताला की तरफ से मुकद्दर होती हैं, अल्लाह के हुक्म से आती हैं, अल्लाह के हुक्म से जाती हैं। आती हैं तो अल्लाह की हिकमत होती है, जाती हैं तो अल्लाह की हिकमत होती है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें हर किस्म की आजमाइशों से, मुसीबतों से, बीमारियों से महफूज रखे, और अल्लाह ताला हमें जब तक जिंदा रखे हकीकी मानों में इस्लाम की तालीमात पर अमल पैरा होने वाला बना करके जिंदा रखे, और जब मौत दे तो अल्लाह ताला हमारा खातिमा बिलखैर फरमाए और सुए खातिमा से अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए। اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد। معزز حاضرین, ابھی بھی ہم پینڈیمک کورونا سے باہر نہیں نکلے ہیں, اس کی افواہیں, उसकी कुछ हकीकतें, कुछ गलत किस्म की उड़ाई हुई बातें, कुछ सच्ची बातें मिलकर के मामला कुछ ऐसा हो चुका है कि क्या हक है, क्या गलत है, क्या सही है, पहचानना बड़ा मुश्किल लग रहा है। कोई कहता है कि कोरोना लौट करके आएगा, बड़ी शिद्दत से आएगा, बड़ी मुसीबतें लाएगा, जाने लेगा, फुना लेगा। और कोई कहता है कि कोरोना से जो लोग शिफा पा चुके हैं उनके लंग्स या उनके मुख्तलिफ बदन के आज़ा फलां फलां खराब हो जाते हैं, या जिन जिन लोगों को शिफा मिली है वो मुख्तलिफ किस्म की बीमारियों की शिकायतें लेकर के आने लगे हैं, या फिर इसी किस्म से बाज लोग ये कहते हैं कि कोरोना के जरासीम पता नहीं इतनी मुद्दत तक, इतने साल तक, इतने महीने तक बदन में बाकी रहते हैं, या बाज लोग कहते हैं कि बीमारी से शफा मिल भी जाए तो नई किस्म की बीमारियां, नई किस्म की तकलीफें, नई किस्म की आफतें उसको आएंगी। गरज यह कि मुख्तलिफ किस्म की बातें इस पैंडेमिक के ताल्लुक से आम होने लगी हैं, फैलने लगी हैं। यहां पर मैं इस बात की तंबीह कर दूं कि अगर कोई बात फैलती है, फैलाई जाती है, तो सबसे पहले बंदा उसकी तहकीक करे कि सच कहां तक है, और जब तक उसकी तहकीक नहीं करता ना उस पर यकीन करे ना किसी और को बात पहुंचाए। अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنبِطُونَهُ مِنْهُمْ। कि इनको कोई, अगर कोई भी मामला पहुंचता है खौफ का हो या कोई भी मसला हो, फौरी उसको फैलाने लगते हैं, फौरी उसको फैलाने लगते हैं। इनको करना क्या चाहिए था, अल्लाह के नबी से जाकर के पूछते, अपने उलमा से या उस फन के मुतखस्सिसीन से, जानने वालों से जाकर के पूछते तो पता चलता कि इसकी हकीकत क्या है। बगैर तहकीक के इसको कबूल कर लेना, इसको मान लेना, वहम बिठा लेना, डर पाल लेना, मुसीबतों को अपने घरों में दावत देना, यह एक बहुत बड़ी आफत आज की बन चुकी है, एक बहुत बड़ी मुसीबत आज की बन चुकी है। और वहीं पर कितने ऐसे वीडियोस हैं, कितने ऐसे ऑडियोस हैं जो इस बीमारी का इनकार करते हैं, और कितने ऐसे ऑडियोस हैं जो मानते हैं कि बीमारी है जरूर लेकिन उतनी नहीं है जितनी बयान की जाती है, जितनी फैलाई जा रही है, जितनी दहशत उसके ताल्लुक से पैदा की जा रही है। तो मुअज़्ज़ज़ हाज़िरीन, इस ताल्लुक से एक मुसलमान का मौकफ क्या होना चाहिए, एक मोमिन को क्या स्टैंड लेना चाहिए। तो मुअज़्ज़ज़ हाज़िरीन, الذين قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فخشوهم فزادهم ايمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل। जंगे हो से वापसी पर
लोगों ने कहा कि ये कुरैश दोबारा पलट करके हमला करने वाले हैं, वो जमा हो चुके हैं, डरो उनसे, बचाओ अपने आप को। इस बात के सुनने के बाद मोमिनों के दिलों में मजीद ईमान बढ़ गया, फज़ादहुम ईमाना, ईमान में और वो बढ़ गए। वकालू हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, उनका कलिमा यही था, अल्लाह हमारे लिए काफी है, वही बेहतरीन कारसाज है। अगरचे के आयत जंग से मुतालिक उतरी है, लेकिन हर वो चीज जो हमारे दिलों में दहशत पैदा कराना चाहती है, हर वो बात जो हमारे दिलों में डर पैदा कराना चाहती है, उसके ताल्लुक से एक मुसलमान का ईमान यह होना चाहिए, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, अल्लाह बेहतरीन हमारा कारसाज है, वही हमारे लिए काफी है। डरने की जरूरत नहीं है, घबराने की जरूरत नहीं है, दहशतों को पालने की जरूरत नहीं है। मौसा सादरीन इन जाकुम फासिकुन बिनबा फतबयनू, अल्लाह ताला कायदा देते हैं कि कोई खबर तुम तक पहुंचती है तो उसकी तहकीक कर लो, उसकी तहकीक कर लो। तो इस बीमारी से मुतालिक हमारा ये अकीदा होना चाहिए, हमारा ये मानना होना चाहिए कि बीमारी है जरूर अपनी जगह, कोरोना बीमारी COVID-19 अपनी जगह है जरूर, इसका इनकार नहीं करेंगे क्योंकि इसके इनकार की कोई शक्ल मौजूद नहीं है, है जरूर। लेकिन इसके ताल्लुक से जो बहुत ज्यादा दहशतें फैलाई जा रही हैं, एक खौफ दिलों में पाला जा रहा है, इस खौफ को पालने के बजाय अल्लाह ताला पर भरोसा करें। क्योंकि वायरस हो या फिर ये कोई बैक्टीरिया हो या जो हो, वो अल्लाह की मखलूक है, अल्लाह के हुक्म से आएगी, अल्लाह के हुक्म से हरकत करेगी, अल्लाह के हुक्म से नुकसान पहुंचा सकती है, और जब तक अल्लाह का हुक्म ना हो कोई चीज नुकसान नहीं पहुंचाती। कोई वायरस, कोई बैक्टीरिया अपनी जगह से हरकत नहीं कर सकता जब तक कि अल्लाह का हुक्म, अल्लाह की इजाजत ना हो। एहतियात जरूर करेंगे, एहतियात वाजिब है, मोतमद काबिल एतमाद डॉक्टर्स और उसके जो स्पेशलिस्ट हैं, जो एतमाद के साथ जो बातें वो बताएं, एहतियात की वो लेना वाजिब है, वो लेना जरूरी है। उसमें खामखा की दिलेरी दिखाना है बेवकूफी है, खामखा की दिलेरी दिखाना है बेवकूफी है। एहतियात पूरी करनी चाहिए, लेकिन एहतियात के साथ, बजाय इसके कि आपको अपने मास्क पर एतमाद हो, आपको अपने सैनिटाइजेशन पे एतमाद हो, या आपको अपनी सोशल डिस्टेंसिंग पे एतमाद हो, एतमाद अल्लाह की जात पर हो, एतमाद अल्लाह की जात पर हो। सब एहतियात करेंगे, सैनिटाइजिंग होनी चाहिए, सब कुछ होना चाहिए, लेकिन भरोसा अल्लाह ताला की जात पर हो, भरोसा अल्लाह ताला पर करें। और लोगों में खौफ फैलाना, दहशत फैलाना, डराने वाली खबरें लोगों में आम करना, यह शरण जायज नहीं है, यह शरण जायज नहीं है कि लोगों में खौफ और दहशत फैलाया जाए, चाहे वो दुश्मन का खौफ हो, चाहे वो किसी बीमारी का खौफ हो, चाहे किसी वायरस या बैक्टीरिया का खौफ हो। और यहां पर देखें, शरीयत में एक चीज बड़ी मतलूब और महमूद है, बड़ी काबिल तारीफ है, कि लोगों को आप पॉजिटिव सोच दें, लोगों को आप मुस्बत सोच दें, लोगों में आप खुशियों की खबरें फैलाएं, लोगों की उम्मीदों को आप जगाएं, बजाय इसके कि लोगों को आप डराएं, लोगों में उम्मीद पैदा कराएं, लोगों को पॉजिटिव बनाएं। ये अल्लाह के दीन की एक बड़ी ही उम्दा चीज है, बड़े अच्छे अखलाक शुमार किए जाते हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने क्या कहा, इन्नमा बुइस्तु मुबश्शिर मुअस्सिरीन वलम तुबअथु मुअस्सिरीन, तुमको आसानी पैदा करने वाला बनाकर भेजा गया, तंगियों में डालने वाला बनाकर नहीं भेजा गया, तुमको खुशियां फैलाने वाला बनाकर भेजा गया है, तुमको नफरतें फैलाने वाला, खौफ फैलाने वाला बनाकर के नहीं भेजा गया। और मौजूदा हाजरीन, और यहां पर यह बात भी याद रखें कि सब चीजें अल्लाह ताला के हाथ में हैं, वो अगर चाहे तो कोई भी चीज अपनी जगह से हरकत करेगी। बीमारियों का मुतअद्दी होना अपनी जगह हक है, बीमारियों के मुतअद्दी होने एक से दूसरे में फैलने का इनकार नहीं किया जा सकता, ये हकीकत है कि बीमारियां एक से दूसरे में फैलती जरूर हैं, लेकिन अल्लाह की इजाजत से, अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह का हुक्म होगा तो घर के किसी फर्द को COVID-19 हुआ हो तो अल्लाह के हुक्म से वो एक से दूसरे मुंतकिल हो सकता है, एक से दूसरे होगा। अगर अल्लाह की इजाजत ना हो तो मुंतकिल नहीं होता। एहतियात जरूर करेंगे, डिस्टेंसिंग जरूर करेंगे, जो तिब्बी अहकाम हैं उनकी पाबंदी जरूर करेंगे, लेकिन याद रखें इस बात पर बड़ी दलीलें हमारे दरमियान हैं कि कितने हम में से ऐसे हैं, कितने हम में से ऐसे हैं जिन्होंने पूरी एहतियात की, पूरी एहतियात की, लेकिन बीमार हुए, यह बीमारी उनको पहुंच गई। और कितने ऐसे हैं जिन्होंने कोई एहतियात नहीं की लेकिन बीमार नहीं हुए। तो इससे क्या पता चला,
اللہ کے حکم کے بغیر کوئی چیز ایک سے دوسرے منتقل نہیں ہوتی ہے، ایک سے دوسرے میں منتقل نہیں ہوتی ہے جب تک کہ اللہ کی اجازت نہ ہو. ہاں ایک سے دوسرے منتقل ہونا حق ہے، ثابت ہے، حق منتقل ہوتی ہے، لیکن جب تک اللہ کی اجازت نہ ہو چیزیں نہیں ہوتی. یہاں آخر میں ایک بات میں کہہ کے اپنی بات ختم کرتا ہوں کہ کرنے کے کام بہت سے ہیں، کرنے کام بہت سے ہیں. دشمن ہر طریقے سے اپنی سازشوں میں لگا ہے، دشمن سازشوں میں لگا ہے. ہمارے اعمال کی بڑی کمی ہے، ہماری زندگیوں میں بہت سی عبادتیں چھوٹنے لگی ہیں، بہت سی کمیاں ہماری زندگیوں میں ہونے لگی ہیں، برکتیں ہماری زندگیوں سے اٹھتی دکھائی دے رہی ہیں. اس طرف توجہ دیں، اس طرف اپنے دھیان کو رکھیں. بیماری میں اپنے دماغ کو ایسے نہ ڈال دیں کہ صبح اٹھے تو بیماری کا سوچیں، شام بیٹھے تو بیماری کا سوچیں، جاگے تو بیماری، سوئیں تو بیماری. یہ چیز درست نہیں ہے، بلکہ آپ اللہ پر یقین کر کے پورے اسباب، پورے جائز اسباب اپناتے ہوئے، پوری احتیاط کرتے ہوئے اپنی زندگی کو آگے بڑھانے کی طرف لگیں، اپنی زندگی کو آگے بڑھانے کی طرف لگیں، اپنے آپ کو اپنے رب سے قریب کرنے کی طرف لگیں، اور اپنے آپ کو اللہ سے قریب کرنے کی کوشش کریں، عبادتوں میں اجتہاد کریں، محنت کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کی مصیبتوں سے، آزمائشوں سے محفوظ رکھے. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی زندگی کے حقیقی مقصد کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہر وہ چیز جو ہمیں اپنی زندگی کے مقصدوں سے ہٹا دیتی ہیں ان تمام چیزوں سے اپنے آپ کی حفاظت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے صحیح معنوں میں ایک مسلمان بنا کر کے، ایک مومن بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.